तो आज हम आ चुके हैं बीच पर। तो हेलो दोस्तों, तो आज हम आए हैं पॉर्ट डिक्सन बीच। एंड सबसे पहले यहाँ पर जैसे हम गए, यहाँ पर इतनी मस्त हवा चल रही थी। फिर मैंने अपने वस्त्र शस्त्र चेंज किए एंड थोड़ा सा यहाँ पर रिलैक्स किया। देन हमने देखी बनाना राइड और वो हमने की थी। एंड थोड़े से स्नैक्स खाए। मैंने स्विमिंग नहीं की बिकॉज मेरे बाल गीले हो जाते। देन हम गए थे प्लेटिनम, यहाँ ना साइंस रिलेटेड सारी चीज़ें थी। ये देखो रॉकेट का इंजन, जो मतलब एस्ट्रोनॉट्स फूड लेके जाते हैं खाने के लिए, वो सारी चीज़ें थी। एंड कपड़े वगैरह। और ये देखो हमने ना यहाँ पर रियल स्पेस सूट भी देखा और यहाँ पर रियल ऐसे इन्फॉर्मेशंस भी आ रही थी। नींबू पानी पिया एंड दैट्स ऑल।